What is up guys, this is Kshitij Mishra. Welcome to my channel. I hope you guys are doing great. तो ये ब्लॉग जिस बारे में उस जगह का नाम है मुक्ताई वाटरफॉल और मुक्ताई वाटरफॉल है मुक्ताबाई मंदिर जो है चिमुर है यहाँ से करीबन 120 किलोमीटर दूर और वहाँ से भी 5-10 किलोमीटर आगे है वो वाटरफॉल। चिमूर पड़ता है चंद्रपुर में और चंद्रपुर पड़ता है महाराष्ट्र में। बेसिकली वहाँ जाने के 3 अलग अलग रास्ते हैं। तो हम जो रास्ता सेलेक्ट करने वाले वो है वरोरा से होते हुए जो रास्ता चिमूर जाता है। होप वो रास्ता ठीक हो, क्योंकि मेरे को कुछ दिन पहले पता चला था कि वो रास्ते की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। आई होप कि वो अभी तक के ठीक हो गया। तो उस जगह पहुँचने लग जाएगा कम से कम 2 से 3 घंटा, इसलिए सुबह 5 बजे निकलना ज़रूरी है और वहाँ पे पहुँचते 7 बज जाएंगे। तो कल सुबह मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगा, इसलिए मैं आज इसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मेरे साथ एक और फ्रेंड आ रहा है कल, जिसका नाम है अमित। जिसका नाम है अमित और खुद भी एक फोटोग्राफर है और वो मेरे साथ आएगा कल सुबह 5 बजे। वो मेरे को लेने पहुंच जाएंगे। अबे ओके, तो मेरे साथ आ रहा है मेरा फ्रेंड जिसका नाम है अमित और वो खुद एक फोटोग्राफर है और वो सुबह 5 बजे मुझको लेने पहुंच जाएगा। तो सुबह 5 बजे मिलते हैं, बाकी स्टोरी उसके बाद। Perfect. ओके, सो फाइनली वी हैव अराइव्ड एट द डेस्टिनेशन। यहाँ से अभी और हमको थोड़ा सा ऊपर चढ़ने का है। ये पूरा रास्ता ऊपर तक जाएगा, ऊपर वहाँ पे, और फिर उसके पीछे है वाटरफॉल। हम निकले थे घर से 5 बजे के करीब और अब हो रहा है 8:30। तो 3.5 घंटा लग गया 120-125 किलोमीटर कवर करने को। तो यू कैन इमेजिन कि रास्ता कितना ज़्यादा ख़राब होगा। और ये रास्ते से वापस जाने का सवाल पैदा ही नहीं होता, हम दूसरे रास्ते से जाने वाले हैं। फ़िलहाल यहाँ पे देखते हैं, ये जगह थोड़ी एक्सप्लोर करते हैं। फ़िलहाल के लिए तो इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद। तो राइट नाउ हम जा रहे हैं वाटरफॉल के भी ऊपर। भैया कितना और? ये बहुत थोड़ा सा। कहाँ से हो आप? हम यहीं से डोमा से। अच्छा, सबसे पास में यहाँ पे वो डोमा ही गाँव है ना एक? हाँ ना, ये भी वाला ये पड़ता है ना। हाँ, ये डोमा गाँव, जहाँ से फाटा पड़ता है। तो ये पानी जाता है यहाँ से सीधा, तो वहाँ से नीचे वाटरफॉल है। वो बंदा खड़ा है, दिख रहा है ब्लू वाला, उसके पीछे लाइन्स है। तो वहाँ पे रस्सियाँ लगी है जिसके पीछे, वहाँ पे जाना अलाउड नहीं है, और उसके पीछे वाटरफॉल है। वाटरफॉल है इसके एकदम टॉप पे, मतलब ऊपर आ गया मैं। वहाँ से पीछे से चढ़ के सीधे ऊपर आके फिर अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ। और ये जो पानी है जो दिख रहा है जिसमें पैर डाल के बैठा हूँ, यही अब यहाँ से जाता है और फिर वहाँ से नीचे जाके सीधा वाटरफॉल से नीचे जाता है। Perfect. Perfect.
बस मंदिर के बारे में बताओ कुछ। मंदिर में बात में क्या कब बताएंगे। कैसे बना, क्या बना? पुराने आदमी को मालूम है। पुराने आदमी को मालूम है, आपको कुछ नहीं आइडिया? वो बोलते पुराने आदमी को मालूम है करके। आप तो बहुत नए लगता है कि नहीं? नवे नए है पर वो हमारे आज है पंतब माहित। तो आप कौन से गाँव के? वो डोमा। डोमा के ये भी सब डोमे कैसे नहीं क्यों तो डोमा के रह के आपको मालूम नहीं कि ये मंदिर की कहानी क्या है करके? मालूम है नहीं बताएंगे। वो ऐसा मंदिर है ऐसा है, किसने देखा का, किसने नहीं देखा, कैसा हो क्या। मेरे आज ये पंते को भी मालूम नहीं, वो क्या सांगता पानी पीते? नहीं। एक काम करो, भेल बना दो। बटर बाबू तो पेट्रोल पंप कितने दूर है यहाँ से? 4 किलोमीटर है बोले अभी। यहाँ से? शंकरपुर से, हाँ शंकरपुर में है बोले। यहाँ से शंकरपुर 4 किलोमीटर है। 4 किलोमीटर जाएंगे अपनी गाड़ी क्या? 4 किलोमीटर क्यों नहीं जाएंगी? को लग नहीं रहा तुम्हारी हंसी देख के कि 4 किलोमीटर गाड़ी जाएंगी। चली जाती पक्का जाएंगी? चली जाती। सो अब नहा लिया, खा लिया, अब जाते हैं घर, क्योंकि घर से आगे फ़ोन आने शुरू। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। स्टे ट्यून, बाय, पीस आउट।